गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई विल टीच यू इंग्लिश। बच्चों लुक एट ब्लैक बोर्ड। बच्चों ब्लैक बोर्ड पे देखिए, आज मैंने इंग्लिश में आई साउंड राइट किया है। हाँ, तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? पहले पढ़ेंगे इंग्लिश। इंग्लिश का स्पेलिंग ENGLISH। इंग्लिश IFSOUND साउंड। फिर नीचे आ जाएंगे, क्या राइट हुआ है बोलिए? नहीं मालूम तो देखिए PLAY प्ले, PLAN प्लेन, FLOW फ्लो, FLOWER फ्लावर, SLOW स्लो, SLIDE साइट। ओके, तो इसको आप लोग राइट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में और लर्न कर लीजिएगा। 2 टाइम्स राइट कीजिएगा कॉपी में, कॉपी पूरी भर जाए और फिर मुझे सेंड कर दीजिएगा। ओके बच्चों, खूब ध्यान से पढ़िएगा और खूबसूरत राइट कीजिएगा। ओके, एक बार और पढ़ लीजिए आप लोग। प्लांट, प्लेन, फ्लो, फ्लावर, स्लो, साइट। Okay, thank you, have a nice day.